हजारीबाग में बीते 5 दिनों से लगातार बारिश हो रही है। आज शाम तेज गर्जना और हवा के साथ झमाझम बारिश हुई। इससे खेतों में पानी भरने लगा है, जिससे किसान अब धान की बुआई में जुटेंगे। बारिश ने आम जनजीवन को गर्मी से राहत दी है। हालांकि सब्जियों के दाम बढ़ने की संभावना भी जताई जा रही है।